अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अपना किचन। मैं हूं मेहरीन और आज अपना किचन में बन रहा है स्ट्रॉबेरी शेक। स्ट्रॉबेरी शेक बनाने के लिए जिन इंग्रेडिएंट्स को मैं यूज़ करूंगी वो देखते हैं। 150 ग्राम्स मैंने ली है स्ट्रॉबेरी, जिसे अच्छे से वॉश करके इसके स्टेम्स ऊपर से इस तरह से उतार लिए हैं। फ्रेश स्ट्रॉबेरी यूज़ कर रहे हैं। 2 स्कूप वनीला आइसक्रीम, 2 टेबलस्पून चीनी जाएगी इसमें और 2 कप के बराबर ही इसमें दूध ऐड होगा। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक ब्लेंडर जग में ये स्ट्रॉबेरीज जो हैं 150 ग्राम्स ये ऐड कर देंगे। साथ ही 2 टेबलस्पून चीनी है ये ऐड कर देंगे। वनीला आइसक्रीम ऐड करेंगे। आप कोई सी भी आइसक्रीम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन स्ट्रॉबेरी में वनीला आइसक्रीम का टेस्ट सबसे अच्छा लगता है। 2 कप के बराबर दूध है ये भी ऐड कर देंगे। इसे अब 2 मिनट के लिए ब्लेंड करेंगे। आइस क्यूब्स 4 से 5 अदद वो डाल दी हैं और 2 मिनट के लिए मज़ीद ब्लेंड करेंगे। शेक सर्विंग के लिए रेडी है। इसे स्ट्रॉबेरी से गार्निश कर देंगे और सर्व करेंगे। बहुत ही मज़े का बना है। इन इंग्रेडिएंट्स के साथ इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको स्ट्रॉबेरी शेक कैसा लगा है। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल अपना किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। खुदा हाफिज़।